हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Vivo T1X एंड्रॉयड मोबाइल फ़ोन में आप जो है आपके मोबाइल फ़ोन का स्पीकर अगर काम नहीं कर रहा है, आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आ रही है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कई बार ऐसा होता है कि हम अपने मोबाइल फ़ोन को है ना लंबे समय से यूज़ करते हैं, तो हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में जो है ना यहाँ पे जो है मट्टी जमा हो जाती है, धूल मट्टी जमा हो जाती है, जिसकी वजह से हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, तो आपको करना क्या है कि आपको अपने स्पीकर को साफ़ कर लेना है हल्के हाथों से। आपको हल्के हाथों से साफ़ करना है। अगर आप ज़्यादा ताकत लगा के दबाव देके साफ़ करेंगे तो आपके स्पीकर के अंदर के पार्टिकल जो है वो डैमेज हो सकते हैं। ठीक है ना, जिससे आपका स्पीकर बिल्कुल ही ख़राब हो सकता है। तो आपको हल्के हाथों से स्पीकर को साफ़ करना है। ठीक है, नीचे से भी और यहाँ से मोबाइल फ़ोन के ऊपर से भी आपको अच्छे से साफ़ कर लेना है। ठीक है, अब आपको दोस्तों यहाँ पर जो कुछ छोटी छोटी बातें मैं आपको बता देता हूँ। देखिए दोस्तों, आपको कन्फर्मेशन यहाँ पे कर लेनी है कि कहीं आपके मोबाइल फ़ोन का अगर ये फ्लाइट मोड अगर चालू रहता है ना, तो भी आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। ठीक है, तो आपको यहाँ पे ये जो एयरप्लेन मोड है इसे आपको बंद करके रखना है। ठीक है, और यहाँ पर आपको एक चीज़ और चेक करनी है कि आपका मोबाइल फ़ोन जो है साइलेंट मोड पे या वाइब्रेट मोड पे कहीं एक्टिवेट तो नहीं है। अगर ये एक्टिवेट है तो आपको इसे डीएक्टिवेट कर देना है। यहाँ पर दोस्तों आप इसे मोबाइल फ़ोन को वॉल्यूम बटन साइड में दबाएंगे ना, तो यहाँ पर आप जो ये बेल का आइकन दिखता है, बेल के आइकन पे क्रॉस लगा हुआ है, तो इसे आपको क्रॉस को हटा देना है, जिससे आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ आने लग जाएगी। और यहाँ पर दोस्तों आपको एक और कन्फर्मेशन ये कर लेनी है कि आपका जो मोबाइल फ़ोन का जो ब्लूटूथ है वो किसी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड तो नहीं है। कई बार ऐसा होता है कि हमारा जो डिवाइस ब्लूटूथ होता है वो दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होता है, जिसकी वजह से हमारे मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है। तो आपको ये सभी चीज़ें कन्फर्मेशन करनी है। अगर ब्लूटूथ ऑन है तो इसे ऑफ कर देनी है। ठीक है ना, तो ये सभी चीज़ें यहाँ पर दोस्तों ये आपकी एक छोटी मोटी ये मैंने आपको बातें बता दी है। इन सभी को आपको पहले प्रोसेस कर लेना है। ठीक है, अब दोस्तों आपको अगला प्रोसेस यहाँ पे करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार जो है रीस्टार्ट करना है। ठीक है, रीस्टार्ट कैसे करेंगे? देखिए, मोबाइल फ़ोन के साइड में जो पावर बटन होता है इसे आप उंगली से दबा के रखेंगे तो आपकी स्क्रीन के ऊपर एक पेज ओपन होगा छोटा सा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन दे रखा है, रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल फ़ोन जो है ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, इसके बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। यहाँ पर दोस्तों रीस्टार्ट करने से क्या होता है कि आपके मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई छोटी मोटी कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। ठीक है ना, यहाँ पर जो है जैसे कमी क्या होती है कि आपका मोबाइल फ़ोन हैंग करता है, स्पीकर में से साउंड की आवाज़ नहीं आती है, नेटवर्क की दिक्कत होती है, तो ये ऐसी बहुत सारी छोटी मोटी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रीस्टार्ट करने से। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना है क्या है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का सिस्टम चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर जो है सिस्टम को अपडेट है या नहीं है कैसे चेक करेंगे? देखिए, आपको सबसे पहले तो मोबाइल फ़ोन का जो है ना इंटरनेट चालू रखना है और इसके बाद आपको जो है ना मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना नीचे आना है, यहाँ पर आपको ये ऑप्शन मिल जाएगा ये सिस्टम अपडेट का, इसे आपको सेलेक्ट करना है। यहाँ पर आपको सिस्टम अपडेट के इस पेज में अगर आपको कोई भी अपडेट का ऑप्शन या बटन दिखाई देता है तो यहाँ पर आपको इसे अपडेट पे टैप करना है। इससे क्या होगा कि आपका मोबाइल फ़ोन का सिस्टम जो है वो अपडेट होने लग जाएगा और अपडेट होने में जो है 5 से 10 मिनट या आधा घंटा भी लग सकता है, लेकिन आपको सिस्टम के अपडेट का प्रोसेस आपको पूरा कंप्लीट कर लेना है। अपडेट कंप्लीट हो जाएगा तो आपके स्पीकर में से जो साउंड की जो प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना, यहाँ पर दोस्तों आप इसके बाद आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार जो है रीसेट कर देना है। ठीक है, रीसेट कैसे करेंगे? मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो आपको सबसे नीचे ये ऑप्शन मिलता है सिस्टम का, इसे आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिलता है रीसेट ऑप्शन, इसे आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिलता है इरेज ऑल डेटा फैक्ट्री रीसेट का। ठीक है, इसे आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको ये ऑप्शन मिलता है नीचे की साइड में इरेज ऑल डेटा का। इरेज ऑल डेटा पे आप सिलेक्ट करेंगे ना तो आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना, यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। देखिए, आपको जो है ना इरेज ऑल डेटा पे सिलेक्ट करने से पहले आपके मोबाइल फ़ोन में जितना भी डेटा है ना, जैसे कि फ़ोटो वीडियो जो कुछ भी है आपके फ़ोन में, वो आपको किसी दूसरे मोबाइल फ़ोन में पहले ट्रांसफ़र कर लेना है। नहीं तो आप इरेज ऑल डेटा पे सिलेक्ट करेंगे ना तो आपके मोबाइल फ़ोन का सारा डेटा डिलीट हो जाएगा और उसे आप बाद में रिकवर नहीं कर पाएंगे। यहाँ पर दोस्तों इस बात का ध्यान रखना है। एक बात और ध्यान रखनी है कि आपके मोबाइल फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड भी आपको पहले लिख के रख लेना है ताकि आप उसे बाद में लॉग इन कर सके, क्योंकि आप इरेज ऑल डेटा पे सिलेक्ट करेंगे तो आपकी जो गूगल अकाउंट है वो लॉग आउट हो जाएगा। ठीक है ना, जिसे आप जो है बाद में फिर अपनी जीमेल आईडी अगर भूल जाते हैं तो आप उसे लॉगिन नहीं कर पाएंगे। तो यहाँ पर आपको रीसेट करने से पहले इन बातों का ध्यान रखना है। ठीक है ना, दोनों बातों का। यहाँ पर दोस्तों ये सारे प्रोसेस अगर आप यूज़ करेंगे, स्टेप बाय स्टेप फॉलो करेंगे, तो आपके मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। ठीक है ना, अब दोस्तों अगर यहाँ पर ये जितने प्रोसेस मैंने आपको बताए ये मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए मैंने आपको मोबाइल फ़ोन की स्पीकर की साउंड को सॉल्व करने के यहाँ पर तरीके बता दिए मोबाइल फ़ोन के सॉफ्टवेयर के जरिए। अगर दोस्तों आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत है, जैसे कि आपके मेरे बताए हुए सारे
सारे ये प्रोसेस करने के बाद भी अगर आपके स्पीकर के साउंड की प्रॉब्लम अगर ठीक नहीं होती है तो हो सकता है कि आपके मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत होगी। तो इसके लिए आपको करना क्या है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर में जाना है और वहाँ पर अपने फ़ोन को एक बार जो है दिखा देना है। अगर आपके हार्डवेयर मोबाइल फ़ोन के हार्डवेयर में कोई दिक्कत है तो आपका वो सर्विस सेंटर वाला ठीक कर देगा, ठीक है। तो ये लास्ट ऑप्शन बचता है मोबाइल फ़ोन के सर्विस सेंटर जाना, ठीक है।